क्या कर रही है? क्या करें, चूल्हा देखिए ना, बारिश में पूरा खराब हो गया चूल्हा। पानी पड़ता है ना, पूरा खराब हो गया। खाना बनाने में दिक्कत ना होगा, इसको झाँपेंगे तभी तो निपेंगे। बाकी है चूल्हा भी बाकी है, अभी तक निपेना है चूल्हा। अरे साला। बारिश में ना बहुत दिक्कत होता है हमको खाना पीना बनाने में, समझे ना, आप समझते नहीं है। हाँ। अच्छा, कुछ दिन और। ठीक है।